बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आप लोगों से एक ऐसी बीमारी का ज़िक्र करूंगा जो कि बहुत तेज़ी से फैल रही है और बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है। कोरोना के बाद इस बीमारी ने बहुत ज़्यादा परेशानी पैदा कर दी है। जी हाँ, मैं कफ़, फ्लू, कोल्ड, फीवर इसी का ज़िक्र करने लगा हूँ। कोरोना से पहले इस बीमारी को इतना ख़ास नहीं समझा जाता था। कोरोना के बाद ये बीमारी बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है और बहुत ज़्यादा ताकतवर हो चुकी है। बहुत सारी मेडिसिन्स भी इसके आगे नाकाम है। आज मैं आप लोगों से एक ऐसी मेडिसिन का ज़िक्र करूँगा, एक ऐसे मेडिसिन का तारुफ़ करूँगा जो कि इस बीमारी के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। सबसे पहले जिस भाई ने मेरा चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन लाजमी दबाएं ताकि मेरी न्यू वीडियोस आपके पास अपने आप आ जाएं। जी हाँ, ये फ्लू, कफ, फीवर, कोल्ड ये अब वो आम बीमारी नहीं रही जो कि अपने आप ठीक हो जाती थी। इसके लिए अब मेडिसिन का लेना, इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी हो चुका है। और तो और इस बीमारी को अब इग्नोर भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस बीमारी के फैलने से बहुत ज़्यादा अंदरूनी कोई और बीमारी भी पैदा हो सकती हैं। तो काइंडली मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, जब भी आप पे ये वाली बीमारी आए, फ़ीवर, कोल्ड, कफ़, फ्लू, तो इसका इलाज फ़ौरन से पहले कर लें। मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन का बताऊंगा जो नेचुरल तरीके से बनाई गई है, जिसका साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपनी वीडियोस में ऐसी मेडिसिन का ही ज़िक्र करता हूँ जिनका साइड इफ़ेक्ट्स कोई नहीं होता। ये जो मेडिसिन है, ये छोटे बच्चे, बड़े, हर हर किसी के लिए बहुत मुफीद है। एल्फर्ब सिरप, नाम आपके पास सामने आ गया होगा। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका नाम मेंशन कर दूंगा। इस सिरप में कोल्ड, फ्लू, कफ़ और सबसे बड़ी चीज़ विटामिन सी, जो कि इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। ये एक ऐसा नेचुरल सिरप बनाया गया है जो कि कोरोना के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। जो कोरोना पेशेंट है, बेसिकली ये सिरप बनाया गया था कोरोना के टाइम पे, क्योंकि कोरोना वायरस एक ऐसा वायरस था जो सबसे पहले इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करता था, अटैक करता था उस पर। तो इस सिरप का बनाने का मकसद इनका सिर्फ ये था कि इसके अंदर विटामिन सी डाला गया ताकि इम्यून सिस्टम बिल्कुल भी वीक ना हो। इस सिरप के इस्तेमाल से कोल्ड, फ्लू, फीवर, कफ ही ठीक नहीं होता, बल्कि इम्यून सिस्टम भी बहुत बेहतर हो जाता है। कि जब भी आपको फ्लू, फीवर, कोल्ड, कफ हो तो काइंडली इस सिरप को इस्तेमाल करें। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसका तरीक़ा इस्तेमाल बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए छोटा चम्मच चाय वाला, और बड़ों के लिए बड़ा चम्मच, सुबह शाम दिन में 2 मरतबा ये सिरप इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह रिज़ल्ट आपके सामने होगा। और जिस भाई ने जो बात पूछनी है वो कमेंट में आके पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए और आपको मेरी बताई हुई मेडिसिन से आराम आए तो काइंडली वीडियो आगे दोस्तों में लाजमी शेयर करें ताकि किसी दूसरे का भी इसमें भला हो जाए। इंशाल्लाह मैं अपनी वीडियोस में ऐसी मेडिसिन का ही ज़िक्र करूँगा जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, जिसके लिए डॉक्टर के मशवरे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।